वृषभ राशि की जातकों में आज मानसिक परेशानी होगी, लेकिन करीबी दोस्त सहारा देंगे। संगीत सुनकर तनाव कम करें। निवेश में लंबी अवधि सोचें, तुरंत फायदे की उम्मीद ना करें। बच्चों के साथ समय बिताएं, भावनात्मक खुशी मिलेगी। सफेद कॉलर जॉब वालों को प्रमोशन मिल सकता है। अप्रत्याशित रूप से प्रेम आ सकता है। आज किसी दुर्घटना से बचने के लिए सावधानी से गाड़ी चलाएं। लकी कलर पर्पल, लकी नंबर 17। दोस्तों, अगर सावन के महीने में शिव जी का आशीर्वाद लेना हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में लिखें ओम नमः शिवाय।